4-5 दिनों से देखा जा रहा है कि काफ़ी दिनों से बारिश हो रही है अलग अलग जगहों पर, अलग अलग एरियाज़ में। इसी के बीच चलते चिंचोली तालुका के एक घर में, जो कि अंशा बाई का ये घर था, जो कि बारिश की वजह से गिर गया है। यानी कि इस बारिश की वजह से एक गरीब का घर गिरने से वो गरीब बेघर हो चुका है। पिछले 3 दिनों से लगातार हो रही बारिश की वजह से और तेज़ हवाओं के चलते अचानक अनुषा बाई नामी खवातीन का जो घर है वो टूटकर गिर गया। अनुषा अपने घर से बेघर हो चुकी है और इसके सर से छत छीन चुकी है। हुकूमत से अपील की गई है कि अनुषा बाई को एक मुआवजा अगर मिला तो आने वाले दिनों में वो अपना सर ढकने के लिए एक छत बना सके। आइए देखते हैं गुलबर्गा न्यूज की रिपोर्ट। This video is sponsored by Max Multi-Speciality Hospital, 24/7 emergency trauma and critical care center with advanced services located at Hagarga Circle, Ring Road, Gulbarga.